पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री ने बहुत शाहकार फिल्में बनाई लेकिन जब भी पाकिस्तान में गैर गैरमल्की अंदाज़ में जो चरबा फिल्में बनाएं वो तकनीकी एतबार और आवाम की पसंदीदगी का बायस न बनते हुए हमेशा नाकामी का शिकार हुई हैं उन्हीं फिल्मों में से आज हम दो फिल्मों का जिक्र कर रहे हैं पहले तो सत्तर की दहाई में जब जॉडू कराटे कंकू मार्शल आर्ट फिल्मों की धूम मची हुई थी गली गली शहर शहर बच्चे बड़े ब्रूसली जमीवानगयो और जेकी चिन बने हुए थे तो उसी दौरान प्रोड्यूसर सुरूर सईद और डायरेक्टर खलीफा नज़ीर ने जोडू कराटे और कंगफू फिल्म बनाने का इरादा किया और जूमर फिल्म कंपनी की जानब से लाहौर में पहली पाकिस्तानी मार्शल आर्ट जोडू कराटे पर मबनी फिल्म आखिरी मुकाबला बनाई गई चार नवंबर ऑनिस ये रंगीन पंजाबी फिल्म रिलीज हुई फिल्म की टीम के हवाले से प्रोड्यूसर सुरूर सईद डायरेक्टर खलीफा सईद म्यूजिक डायरेक्टर कमाल अहमद और कुछ अदाकारों के अलावा गूगल पर किसी का नाम नहीं मिल रहा फिल्म की कास्ट में सुल्तान राही नजमा अकबर नाजली नसरुला, बट खलीफा नज़ीर और खालिद सलीम मोटा नुमाया रहे अब आप अंदाज लगाएं कि फिल्म कैसे कामयाब होती बाकी इतना तो हमें भी याद है कि फ़ाइटर इंस्ट्रक्टर समेत कुछ फाइटर एक्टर्स भी फिल्म में शामिल थे दोस्तों हम भी उस वक्त नौजवान बच्चे थे एक्शन फिल्मों का शौक़ रखते तो हमने भी हैदराबाद के शालीमार सिनेमा में ये फिल्म देखी अकबर की बहुत सी कामयाब फिल्में रिलीज़ हुए ग़ुलाम राहुल वगैरह बेहतरीन अदाकार थे फिल्म आखिरी मुकाबला फिल्म यूट्यूब पर भी मौजूद नहीं है इस फिल्म के फॉट सीन्स अब भी अगर याद आते हैं तो पुराने फाइट अंदाज और आवाज़ें मतलब अफेक्ट्स याद करके हंसी आती है और जहांगीर मुगल और अकबर की देसी और अजीब कंगफो देख कर अपनी सादगी पर भी फख्र होता है दूसरी फिल्म तेरह अगस्त उन्नीस सौ बयाती में लाहौर में बनने वाली उर्दू जबान की बनने वाली उर्दू रंगीन फिल्म एजेंट जीरो ज़ीरो नाइन जो पूरे मुल्क में नाकाम रही फिल्म के डायरेक्टर बाकर रजवी थे फिल्म के प्रोड्यूसर नज़ीर अख्तर थे फिल्म का म्यूज़िक नज़ीर अली ने मरतब किया और फिल्म की कास्ट में मसरत शाहन पाकिस्तान के माया नाज मार्शल आर्ट चैंपियन नासिर चंद ने फिल्म के हीरो का किरदार किया कौवी तसलम परवीज़ और नगमा भी नमाया थे ये फिल्म इतनी ज़्यादा पुरानी भी नहीं लेकिन उस फिल्म का कोई रिकॉर्ड तहरीरी अंदाज में भी कहीं नहीं मिलता बस इतना याद है कि हमने यह फिल्म हैदराबाद के कीपरी सिनेमा में देखी थी अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो फिल्मी प्रस्तारों को जरूर शेयर करें और हमारे साथ जड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जैरून के साथ रहें और हमेशा खुश रहें शुक्रिया